LP10 ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर। यहाँ पर एक पीछे की साइड एक ऑन की स्विच है, यहाँ से ऑन करना है मशीन को। यहाँ मशीन ऑन होने के बाद यहाँ पर सारा कंट्रोल दिया गया है, यहाँ पर सारे कंट्रोल है। यहाँ पर AC पावर ऑन है और बैटरी चार्ज हो रही है, ये दिखा रहा है अभी। दूसरा जो है वो यहाँ पर एक दूसरा ऑप्शन है, यहाँ पर स्टैंड बाय मोड अभी है। अभी यहाँ पर ऑन करेंगे तो असिस्ट कंट्रोल SIMB प्रेशर कंट्रोल वाला जो मोड है वो यहाँ से हम कर सकते हैं। ये असिस्ट कंट्रोल वाला मोड रहा। अभी असिस्ट कंट्रोल मोड पे वेंटिलेशन स्टार्ट है। अभी ये वेंटिलेशन स्टार्ट हो गया। ओके, अभी यहाँ पर एक वॉल्यूम है, जो आप वॉल्यूम देना चाह रहे हो, टाइडल वॉल्यूम जिसको बोलते हैं, वो टाइडल वॉल्यूम यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। ये टाइडल वॉल्यूम जो 0.1 है यानी 100 ml है, और ये 0.5 पे मैंने रखा है ना, 500 ml पर आवर पर लीटर जा रहा है। अभी ये ब्रीथिंग रेट है, ब्रीथिंग रेट पर मिनट है, यानी हमने 12 ब्रीथ पर मिनट सेट किया है। अभी ये इंस्पिरेटरी टाइम है, इंस्पिरेटरी टाइम 1.2 रखा जाता है। ये ब्रीथिंग एफर्ट है, ये ब्रीथिंग एफर्ट जो है वो -2 पे रहेगा। ये -2 हमने सिलेक्ट किया है। अभी लो अलार्म और हाई अलार्म, अगर लो अलार्म और हाई अलार्म जो है, लो अलार्म जो है वो 12 से 14 के नियर अबाउट रहता है, और हाई अलार्म आप 90 और जितना प्रेशर आपको लिमिट सेट करनी है प्रेशर, वो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। अभी दूसरा, इसके मशीन का सेटिंग पूरा अभी हो गया। अभी जो सर्किट कैसे लगानी है वो दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो सर्किट है वो ये सिंगल रिंग सर्किट है पूरा, ये पूरा सिंगल रिंग सर्किट है ऐसे। अभी जो है अभी ये जो ब्लू ट्यूबिंग है ये यहाँ पर लगेगा। ब्लू ट्यूबिंग पेशेंट प्रेशर पे लगेगा, तो ये पेशेंट प्रेशर जो है यहाँ पर कनेक्ट होगा। नहीं दिखाई, ये पेशेंट प्रेशर पे या पेशेंट के ऊपर जो कनेक्ट रहेगा उसके ऊपर रहेगा। और ये वाइट ट्यूबिंग जो है वो एक्सलेशन ये है, यहाँ से पेशेंट का जो एक्सलेशन होगा वो है, तो यहाँ पर एक्सलेशन यहाँ पर कनेक्ट होगा वो। ये एक्सलेशन वाल पे ये हम पीप जो है यहाँ सिलेक्ट करेंगे, पीप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो है वो पीप अभी हमने सेट की है, वो 5 है, 5 पीप अभी दिखा रहा है। अभी ज़्यादा पीप करना है तो यहाँ आप मैन्युअली पीप सेट कर सकते हो। और ये ऐसे एक बार कनेक्शन आपको प्रॉपर दिखा देता हूँ।